શ્રી વલ્લભાધીશકી જય શ્રી ગુસાઈજી પારમ દયા લકી જય શ્રી ગોસાઇજીનું નામરત્નાક્ય સ્તોત્રનું એકસો આઠમું નામ શ્રી કૃષ્ણનું ગૃહિત એક પ્રાર્થનીય પદાંબુજ શ્રી કૃષ્ણે અંગીકાર કરેલા જીવો જ શ્રી ગોસાઇજીના ચરણકમણની પ્રાર્થના કરી શકે છે શ્રી ગુસાઈજી સાક્ષાત શ્રી કૃષ્ણ હોય તેમની કૃપા મેળવવા તેમના ચરણાર્વિંદ પ્રાર્થના કરવા યોગ્ય છે અને શ્રી ગુસાઈજીના ચરણારવિંદના સેવનથી પુષ્ટિ ભક્તિ અને શ્રી યુગલ સ્વરૂપની પ્રાપ્તિ થાય છે અને વાર્તા ચરિત્ર પ્રસંગમાં રસખાન સૈયદ પઠાન નિત્ય લીલાના રસ સિદ્ધા તેમના વાર્તાજી આવી રહ્યા છે सो रसखान दिल्ली में रह तो एक साहूकार के बेटा पर बहुत आसक्त हो तो और वह छोरा कछु खा तो वाकी झूठनी होई हो वही लेके वह रहते एक बेर वैष्णव ने कही जो तेरो मन वाह छोरा में ऐसो आसक्त है तैसो मन प्रभु में लगावे तो तेरो काम हो ही जाए रसखान ने कही प्रभु कौन सो कहते मैं तो कच्छू जानत नहीं वैष्णव ने कही जो श्रीनाथ जी प्रभु है और वैष्णव की पाग में शिनाथ जी को चित्र तो मुकुट काशनी के श्रृंगार को काड़ी के रसकान को दिखायो चित्र देखा थी रसकान को मन फेरी गयो आखन ते जल प्रवाह चल चलो चल छोरा में ते मिटी गयो वैष्णव सो कही यमूब कहाँ रहत है वैष्णव ने कही ब्रज में रहत है और वह चित्र लेत ब्रज को उठी चलियो मार्ग में जहाँ देवालय आवे तहां दर्शन कर तो फिरे सब ठिकाने दर्शन किए पर ऐसो स्वरूप कहूँ दिसे नाही फिरत फिरत एक दिन श्री गोवर्धन पर्वत पे तहां तहा पे पोरिया ब्रजवासी ठाड़े आते रसखान को धक्का मारी के बाहर काढ़ी दीने रसखान गोविंद कुंड पे जाए बैठियो मन में विचारी इतने जगह मैं गयो कहूँ मोको काहू ने धक्का न मारियो जहाँ ऐसे महबूब राहत है तहाँ ऐसी करड़ी चौकी रहत होगी ऐसे विचारी गोविंद कुंड पर जाए बैठियो श्रीनाथ जी के मंदिर सो टकटकी लगाई दीनी और श्रीमुख से कहो करे या घर में महबूब रहते तीन के दर्शन किए बिना कहूं न, न जाऊंगो भूख प्यास की सुधी न रही ऐसे कर तीन दिन हो गए श्रीनाथ जी विचारे जो भूखे या के प्राण निकसी जाएंगे और ताज समय श्री गोवर्धन नाथ जी अपनो श्रृंगार हतो सो वड़ो करी जैसुर श्रृंगारवाद चित्र में हतो तैसे वस्त्र आभूषण अपने हस्तोधरी गाय ग्वाल सखा सब साथ लेके पधारे श्रीगराजी की शिखर पर चढ़ी के वेणुनाद किए यह सुनत ही रसखान को निश्चय भयो मूर्ति में महबूब देखे है सो ये महबूब है श्रीनाथ जी को पकरम को दौरियो श्रीनाथ जी ताही समय अंतर्धान हो गए श्री गोकुल पदारे श्री गुसाई जी पोडे श्रीनाथ जी ने श्री गुसाई जी के केस पर हस्त फेरी के जगाए श्री गुसाई जी जागी भक्त ताप निवार श्री गुसाई जी ने श्रीनाथ जी से कही एक दैवी जीव है बड़ी जाति को है और तीन दिन को भूखो बैठो है आज मैंने वाको को दर्शन दिनो पर वो वह मोको पकरन को आयो सो मैं यहाँ आयो हूँ श्री गुसाई जी कहे तुम वहां सो भाजी काहे को आए तब शीना जी ने कही वह मोको स्पर्श करवे को और मेरे तो यह प्रतिज्ञा है जा जीव को तुम रम सम करावोगे तीन सो हो बोलूंगो तीन ही को अपने अंग स्पर्श कराऊंगो और तीन ही के हाथ को सो ये तीनों वस्तु को सिद्ध न होगी श्री साई जी बहुत हर यमुना जी के तट पर आए नाव में बैठी घोड़ा पर असवार हो बेगी श्रीनाथ जी द्वार पधारे, सुधे सुदे गोविंद कुंड गए तहा रसखान ने श्री गुसाई जी के दर्शन किए मन में विचारे ये घोड़ा पे ते उतरे है सो महबूब के मित्र दीसत है श्री गुसाई जी के पास बिनती करी साहिब या घर में महबूब मन बहुत आसक्त भयो है यह तुम्हारो मित्र है सो अब मौको तुम दे श्री गुसाई जी प्रसन्न हो पूछे तेने हमारी मित्रता कैसे जानी रसान ने कही तुम आए हो ताही समय ते तुम्हारी आंखी या ही घर की ओर लगी रही है હજુ તો નથી શ્રીનાથજી મળ્યા નથી શ્રી ગોસાઇજી મળ્યા પણ બંને સ્વરૂપની મિત્રતા છે તે રસખાનજી જાણી ગયા અને શ્રી ગોસાઇજી કહે તું ના આવ રસખાન નાયકે શ્રી કે ક્યાં ગયા એ ઠાળો ગયો વાકો નામ સુનાયો પાછે મંદિર મેં દર્શન કરવાય तब रसखान ने शीना जी के दर्शन किए बहुत प्रसन्न भयो पाछे वह बाहर जाये हुए लगे तब श्री जी ने वाकी की बाह पकड़ी के कहो अरे सारे अब कहा जाते ता दिन ते श्री जी को पधारते तब रसखान को संगले पधारते और वह सगरी लीला के कवित दोहा चौपाई सवैया करते इनको गोपी भाव सिद्ध भयो તો જે જીવ પર શ્રી કૃષ્ણ અનુગ્રહ કરે તે જ શ્રી ગોસાઇજીના ચરણકમળની પ્રાર્થના કરી શકે છે અને શ્રી ગોસાઇજી પછી તે જીવને શ્રીજીને મેળવી આપે છે શ્રી શ્રીકૃષ્ણનું ગૃહિત એક પ્રાર્થનીય પદામ બુજાય નમ હર્ષ વલ્લભાધી શકી જય